Hello and you're watching Claptrap. We are back again and today's video is on very trendy furniture. We will talk about live edge furniture as you know by the caption. Before we start actually swimming in the pool of creativity, let's begin with a small request. We request you please press the bell icon, subscribe to our channel and also write in the comment section if you like the video. And now we talk about the main important part. So far we have been featuring lots of soft furnitures. इतने सारे हमने furniture stores किए, बहुत सारे के आपको furnitures भी बताए, लेकिन आज जो आज furniture आपको बताने जा रहे हैं वो बहुत latest है और आपके जो existing scheme है वो आराम से उसमें merge हो जाता है. बहुत trendy yeah, है, बहुत classy है. Let's begin the video. Good, how are you? I'm fine. You sir, too. Welcome to Claptrap. Yeah, sure. My name is Golden Tree Handicrafts and Interior. Okay. And one company is GoldenTreeFurniture.com and one company is Golden Tree Furniture and Handicraft Private Limited. Okay, okay. So we have three companies. We have a factory in UP and Rajasthan also. Okay. We have around three units in Delhi NCR. Okay, cool. One of unit is we this are one. Standing here. Okay. Yeah. ठीक है. Our focus is going to be wood. So कुछ information भी आपसे gather करेंगे. Actually, we are into this business around last 50 years. My grandfather times. 50. Yeah. Okay. Maybe 50 plus also. Okay. Because that time there is no GST and no registration so and all. No record. Yeah. So last 50 years we are in. My three cousins are also in this business. I'm a single guy who start retail around 6 years back. Okay. Okay. All the family members and my cousins are only 100% in export. Okay. Yeah. Cool. Lovely. So we start around. In 2014, okay, one unit in NG Road, then we start here and one another unit. The reason why we have come to the factory is to we get to see a lot of products. Okay, we'll start exploring now. Before that, you just tell us what exactly live furniture पे हमारा focus होगा ही. But besides live furniture, और भी बहुत कुछ है जो आप करते हैं. Actually, I'm doing designing also. I'm an interior designer also. Okay. So we are designing most of the furniture and we are designing every kind of furniture. Okay. So we are not मतलब आप कहने का मतलब ये है कि आप दिखा दीजिए क्या चाहिए बन जाएगा. अच्छा आपके पास जो कहीं नहीं बनता वो हम बनाते हैं. Okay. And you deal primarily in wood only. We deal 99.9% in wood and best of the wood. Okay. Imported and Indian also. Indian is almost 10-15%. ठीक है. ऑलमोस्ट 85% इज इम्पोर्टेड. ओके अच्छा. बिकॉज दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड दिस साइड ऑफ फर्नीचर इज नॉट टू मच एक्सपोज टू द इंडियन बायर्स. इफ यू व्हाट इज लाइव एज फर्नीचर दिस इज अ वेरी प्रीमियम यूनिक फर्नीचर देन इफ यू आर गोइंग टू अब्रॉड मोस्ट ऑफ पीपल आर यूजिंग दिस काइंड ऑफ फर्नीचर. ओके दे लव इट. नाउ बिफोर आफ्टर बिफोर अराउंड 7-10 years फ्लाइट्स प्राइस इज वेरी हाई. तो लोग बाहर जाते नहीं थे जी. उन्हें दिखता ही नहीं था क्या होता है. राइट राइट. अब लोग जाने लगे हैं. उनको समझ आने लगी है. ओके देन प्राइस इज ऑलमोस्ट 10 times इन अनदर कंट्रीज. जिस प्राइस में हम दे रहे हैं उस प्राइस से 10 times महंगे है. बट इफ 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 प्रोडक्ट इज एक्चुअल प्रोडक्ट. ओके ठीक है. कॉपी क्वालिटी कैपिक कॉपी इज देयर इज नो कॉस्ट. वो तो जीरो है. जस्ट लाइक ए चाइना प्रोडक्ट. राइट राइट ठीक बात है. मेन है वैरायटी, मेन है क्वालिटी एंड वी विल गिव यू 100% एश्योरेंस आल्सो. ओके ठीक है. वारंटी आल्सो. सर मैं जानना चाह रहा था कि हमारे व्यूअर्स के लिए आप सिंपलीफाई कर दें. व्हाट इज लाइव एज फर्नीचर? देखिए लाइव एज फर्नीचर वो होता है जैसे जो हम प्रोडक्ट होता है वो जिस कंडीशन में है हम उसी को उसी कंडीशन में एजिंग करते हैं. जिस कंडीशन में वुड होता है उसकी स्लाइस उसमें छेड़ाकानी कोई नहीं करते हम. जो एक्चुअल है उसी प्रोसेस में जाते हैं. उसी प्रोसेस में जब हम जाते हैं तो ये जो लाइव एज निकलता है ये सिर्फ ओनली 9-14% तक निकलता है. इफ वी आर कटिंग 100 slabs और वी आर डूइंग लाइव एजिंग लाइक अ ट्रीटमेंट लाइक अ ड्राइंग लाइक अ सीजनिंग लाइक अ फ्यूमिग्रेशन दीज आर 5-7 पैरामीटर्स वी आर डूइंग ऑन दिस वुड. ओके तो उसमें क्या होता है कि जब हम इसको एजिंग करते हैं तो इसमें से सिर्फ 9-14% तक काम प्रोडक्ट निकलता है. अच्छा दैट इज जस्ट लाइक दिस. ओके इज अ प्रीमियम प्रोडक्ट. तो बाकी सब फट जाता है क्रैक. अच्छा. हो जाता है टूट जाता है. ओके तो जो बचता है दैट इज अ जस्ट लाइक अ गोल्ड. ओके या
ठीक है, लाइव वेज में क्या क्या बन जाता है व्हेन इट कम्स टू यूटिलिटी? वी आर मेकिंग ऑल काइंड ऑफ फर्नीचर, पर बेसिकली सबसे ज्यादा जो चलता है वी आर मेकिंग वॉल पैनल्स, ओके, डाइनिंग टेबल, वी आर मेकिंग कंसोल टेबल, वी आर मेकिंग सोफाज, वी आर मेकिंग कॉफी टेबल, वी आर मेकिंग सेंटर टेबल, वी आर मेकिंग डाइनिंग टेबल. So these are very good product. I can show you the customer's house pictures also. We'll post some images. I'll share you. Okay. So you can. And I remember there was a bar also, huge bar. Yeah, yeah. That is very huge bar. It's around 400 kgs. But now when we process is around 200 plus. Okay. Yeah. Cool. ठीक है. फिर कोई order place करता है मतलब आपके पास से. So how do you deliver it pan India? Do you make it possible? Now we are delivering in Pune, we are delivering in Chandigarh, we are delivering in Karnal, we are delivering in UK also, we can delivering in Hong Kong also. Okay. Sometimes some customers are coming to Gurgaon. तो वो एक दो साल कॉन्ट्रैक्ट के लिए आते हैं, मोस्ट ऑफ द फाउंडर्स ऑल्सो. तो हमारी प्राइसिंग की कॉस्ट वहाँ पे टाइम टाइम है, वो एक साल पहले यहाँ पे ऑर्डर दे देते हैं हमें, जब वो जा रहे तो उनकी शिपमेंट यहाँ से चली जाती है पूरी. अच्छा, ओके. तो दे सिलेक्ट डाइनिंग टेबल ऑल्सो, दे सिलेक्ट कॉन्सोल ऑल्सो, दे सिलेक्ट चेयर्स ऑल्सो. ठीक है. दे सिलेक्ट सो मेनी थिंग्स. ऑलराइट. सो आई एम जस्ट मेकिंग इट सिंपल फॉर द व्यूअर्स दैट देयर आर नो टू ट्रीज दोज हू आर सिमिलर बिकॉज़ देयर आर नो टू ट्रीज अलाइक. सो मे बी सम टाइम वी कैन गिव यू another very good product, or maybe than similar than that also. Okay. Maybe cool. if that slab is in stock, so we can give you the sure that slot. Most of the similar. Okay. Because of maybe 3 inches, every 3 inches a slab is changed. Right. Cool. ठीक है. So we'll start looking at the few products now. Yeah, sure. We'll sure. Sure. Okay, sure. Let's go. So. Sudhanshu ji, हम लोग अभी कुछ product देख लेते हैं. हाँ जी हाँ जी. वैसे तो बहुत कुछ है. पर फोकस हम ज़्यादा करेंगे लाइव एज फर्नीचर के ऊपर. ठीक है सर. तो यहाँ से देखते हैं कि हालांकि लाइव एज नहीं है बट अट्रैक्टिव पीस है ये. ये कौन से वुड में? दीज आर इन मैंगो वुड. ओके. एंड दिस इज वेरी प्रीमियम मैंगो, इट्स नॉट लाइक अ बेसिक मैंगो. ओके. तो जो ट्री है वही मैंने जो आपको सेक्शन बताया था, दीज आर इन 200 ईयर ओल्ड ट्रीज. अच्छा. तो वो जो मैंने आपको बताया 100 सेक्शन में से सिर्फ जी. और सिर्फ जी. 9-14% निकलता है. ओके. और बाकी ब्लॉक सब फट जाते हैं. ओह. तो जो फट जाते हैं उनकी हम ये स्लाइसिंग करके वी आर मेकिंग दिस काइंड ऑफ फर्नीचर. ओके. सो इट बिकम्स अ वेरी रेयर पीस ऑफ वुड इन दैट केस. हाँ, वो बाजार में नहीं है कि जो आपने 100% वुड खरीदी और 100% में प्रोडक्ट बना दिया. राइट राइट. दिस इज नॉट दैट काइंड ऑफ प्रोडक्ट. ओके. इसकी सीजनिंग, चैम्बरिंग, केमिकलिंग, वी आर डूइंग एवरीथिंग. और साल में आज तक कभी भी इवन नॉट अ सिंगल केस, नहीं एक सिंगल केस एक है. ओके ओके. मैं ये नहीं कहूँगा सिंगल नहीं है, ठीक एक केस है. हाँ. बाकी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है. ओके. तो ये बेसिकली ये मैंगो वुड में बना हुआ 3 सीटर एक बेंच चाहिए है ना. ये क्या रेंज में मिल जाता है अप्रॉक्सीमेटली? अप्रॉक्सीमेटली 16-17,000 रुपीज रुपीज का मिलता है. डिपेंड ऑन पॉलिश एंड कलर ऑल्सो. ठीक है. ये हमारा है जो अभी हम देख रहे हैं ऑन स्क्रीन, ये है डिस्ट्रेस लुक में, विंटेज डिस्ट्रेस लुक. वी आर मेकिंग सो मेनी थिंग्स. ओके. और इसमें बहुत सारे कलर्स भी होते हैं. वी आर डूइंग पॉलिशिंग ऑल्सो, वी आर डूइंग कलरिंग ऑल्सो. एंड इसका एक और बेनिफिट है, ये आप आउटडोर भी डाल सकते हो. अच्छा. इसको बाहर रख सकते हैं, आउटडोर में खराब नहीं होता. हम आउटडोर में इसको फिर आपको उसी तरह से प्रिपेयर करके देंगे कि आप आउटडोर भी लगा सकते हो उसको. ऑलराइट. कूल. और इसमें कलर भी थोड़ा ऊंचा नीचा अगर किसी को चेंज करना है. कस्टमाइज नहीं, इसकी जरूरत नहीं पड़ती. ओके. क्योंकि बिकॉज लास्ट 7 ईयर वी आर सेलिंग दिस प्रोडक्ट. ओके. आई कैन सी जितनी भी चीजें चेंज होनी थी वो सारी हो चुकी है. वो हो चुकी है. अभी दिस इज अ परफेक्ट साइज. वी आर मेकिंग इन सो मेनी कलर्स. एक जैसे वहाँ आपने दो देखे होंगे, वो जी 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 वहाँ पे रखे हुए हैं दो. दो वो लग रहे हैं. right. एक वो लग रहा है सामने. राइट राइट. विल गो देयर. हाँ. ओके. एंड दिस वन, ये क्या है बेसिकली? दीज आर द कंसोल्स. ओके. तो वी आर मेकिंग कंसोल्स इन सो मेनी साइज, सो मेनी डिजाइन. तो ये भी डिजाइन है. आपने देखिए एक बल्क स्टॉक ये लग रहा है. राइट. एक बल्क स्टॉक इधर देख लीजिए, नजर मार लीजिए. और पीछे लग रहा है काफी सारा. ओके. और इसके पीछे मिरर्स के भी स्टॉक्स लगे हुए. अच्छा, वो सारे के सारे मिरर्स हैं. ओह ओके. तो दीज आर द मिरर्स अराउंड 100. तो ये हमारा क्वांटिटी का काम है. यू कैन सी दैट. जैसे कि स्टूल बना रहे हैं, दिस इज 100 ईयर ओल्ड. ये क्या रेंज में होंगे? ये अप्रॉक्सीमेटली आप 12,000 से लेके 20-22,000 रुपए की रेंज पे होते हैं, डिपेंड ऑन साइजेस. एंड वुड कौन सा इसमें? इसमें वुड मैंगो भी है, इसमें वुड टीक वुड भी है. ओके. ठीक है. तीन तरह के वुड्स होते हैं इसमें. ओके. तो डिपेंड ऑन डिजाइन एंड कार्विंग एंड स्टाइल. ठीक है. तो जरूरी नहीं है कि हर वुड
टीक वुड या शीशमी वुड लगी हो, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। उसका रीजन ये है कि आपकी लुक क्या आ रही है, आपको लुक क्या पसंद है, क्योंकि आप उसमें फंस जाते हैं फिर। राइट राइट। अगर कोई वुड में लिमिटेशन होती है, फिर उसकी जो कलरिंग है, उसकी जो डिजाइनिंग है, वो फिर नहीं आ पाती उसमें। ओके ठीक है। इसके क्योंकि ये रॉ है, हालांकि बहुत सारे लोग विजुलाइज कर पाते हैं अभी, लेकिन कुछ लोग नहीं कर पाते, तो आपसे कुछ फाइनल इमेजेस लेके शेयर करेंगे। सो मेनी इमेजेस, पिक्चर जो कस्टमर्स के घर की पिक्चर होंगी, वो आपके साथ शेयर कर लेंगे। ठीक है। और ये क्या है वुड ब्लॉक में? दिस इज शीशम साल एंड सेल, दिस इज ऑलमोस्ट 100 ईयर प्लस वुड। ओके। ये आउटडोर के लिए है? नहीं, ये इंडोर के लिए है। लोग झूठ बोल के इसकी कॉपी करके दूसरी चीजें बना के कहते हैं इंडोर में दे रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। अच्छा। कुछ लोग कॉपी कर रहे हैं हमारी, वो पर इस वुड में नहीं बना रहे, वो राउंड वुड में बनाते हैं। ओके। दैट इज पॉपुलर वुड। ठीक है। ये सर इंडोर के लिए है? ये सिर्फ इंडोर के लिए है। अब इसकी फाइनल प्रोडक्ट भी आपको वी कैन शो इन द पिक्चर। आपको वैसे पता ही है कि हमारे यहाँ फाइनल प्रोडक्ट कोई होता ही नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है। ये एक टेबल है, दो सेटीज हैं, एक पूरा ये सिंगल टेबल है खाली। ये सारी सिंगल टेबल है। ओके। ये खाली सिंगल स्टूल्स ही है। और, और जो आपको सेट में चाहिए होता है तो वो इस तरह का मिलता है। अच्छा अच्छा। जिसके अंदर ही आपके स्टूल्स चले जाते हैं। ओके। तो इसमें स्क्वायर भी मिल जाएगा, वी हैव अराउंड ऑल्सो। ओके। ये क्या अप्रॉक्सीमेटली क्या प्राइस होता है इनका? ये अप्रॉक्सीमेटली 20-22 हज़ार से लेकर 26-28 हज़ार रुपये तक की रेंज के होते हैं पूरा सेट। ठीक है। फोर स्टूल एंड वन टेबल। ठीक है। यू कैन यूज एज अ डाइनिंग टेबल ऑल्सो, यू कैन यूज एज अ कॉफी टेबल ऑल्सो। श्योर। और ये मैं बहुत जगह देखता हूँ ऐसा, इसका यूटिलिटी क्या है? एक्चुअली दिस दीज आर यू नो केक्स एंड फ्रूट स्टैंड्स डिस्प्लेज। ओके। यू कैन पुट दीज काइंड ऑफ स्टफ इन योर डाइनिंग टेबल और योर किचन ऑल्सो। ओके ठीक है। दे आल्सो कम इन इट, कोई भी हो जाएगी। ओके। वी कैन डू डिस्ट्रेस ऑल्सो, वी कैन डू पॉलिश ऑल्सो। ठीक है। ऑलराइट, आई एम गोइंग टू माय राइट नाउ। दीज आर द you can use as a bookshelf also, you can use as a shoe rack also. Okay. And you can use as a small console also. Okay. And you can use as a microwave unit also. All right, very nice. So piece. We are making so many colors, so many design, so many embroideries also. We can customize also. Okay. तो हमारे कुछ भी customize हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि जो बना हुआ है वो customize नहीं होगा। ठीक है। तो कभी कभी ऐसा होता है ना, किसी wall में समझ में नहीं आता level। Okay. ये क्या रेंज में मिल जाते हैं सारे? ये अप्रॉक्सीमेटली 10,000 रुपए से लेके, ओके, इट डिपेंड ऑन साइज, 27-28 हज़ार, 36 हज़ार तक भी है। ओके। उसमें फिर साइज जो आ जाते हैं वो 6 फुट प्लस आ जाते हैं। ऑलराइट। ये 3 फीट का है। ओके। वो फिर 6 फीट प्लस होते हैं। ठीक है। इनका इस्तेमाल वैसे भी होता है, अगर कोई वॉल है जो छोटा वॉल है और आपको समझ में नहीं आ रहा उसको कैसे डेकोरेट करें, तो उसके सामने रख देते हैं, तो इट बिकम्स एन आर्ट पीस। दिस इज अ स्टोरेज आल्सो। हां, एन आर्ट पीस बहुत आती है। ठीक है। क्योंकि आज के टाइम में सबसे बड़ा इशू स्टोरेज का है। राइट। And these are the most beautiful things. These ये मैं हमेशा देख रहा था। These are the LCD units also. So many purposes are there. Okay. तो ये LCD unit भी बन जाएगा आपका। ये क्या range में होंगे? ये भी आप मान के चलिए 18-20 हज़ार रुपये, 15,000 रुपये। Okay. से लेके वही आप गो ऑन साइज। ओके। जो साइज के साथ आ जाता है। अच्छा, डू यू मेक दीज थिंग्स आल्सो? बहुत क्यूट लिटिल थिंग्स। ये भी बनाते हैं, प्लेन भी बनाते हैं। अच्छा। ये लाइट कलर में है। ओके। और बड़ी भी बनाते हैं। ओह वाओ, दिस इज वेरी ट्रेडिशनल इंडियन। ये आर्ट भी बहुत कम लोग लेते हैं इसको अभी, है ना? ये लेते हैं हमारे टेस्ट वाले लोग, हमारे इसी तरह के बहुत जिनका टेस्ट होता है एक आर्ट में वो लेते हैं ये। एंड दिस इज वुड में है ये पूरा। ये क्या रेंज में मिल जाता है? ये मिल जाता है अप्रॉक्सीमेटली, आप छोटी स्टार्ट कर लीजिए 2,500 रुपये की रेंज से। अच्छा। 7-8 हज़ार की रेंज तक मिल जाता है इसका। ठीक है। और डिपेंड ऑन साइज। ओके। एक बहुत अच्छा बॉक्स है कार्विंग का, देन वी विल स्टार्ट द लाइव एज। इसका मैं आपको फिर दूसरा दिखा भी दूंगा, एक उधर रखा हुआ है। ठीक है, बट इसका हम फाइनल उधर देखेंगे। ये रॉ है अभी, है ना? ये भी रॉ है, बॉक्स है ये। हाँ। ये क्या रेंज में होगा? ये अप्रॉक्सीमेटली 25,000 रुपए से लेके 30,000 रुपए की रेंज में। ओके। इनसाइड इज वेरी प्रीमियम, इसको मैं आपको खोल के भी दिखाता हूँ। ओके। ये देखिए कितना हैवी वुड है। ओह ओके, कौन सा वुड है? दिस इज ऑलरेड ब्लैक कैरन मैंगो। ओके। फ्रॉम साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका। ओके। और ये पूरा हैंड कार्विंग होता है इसमें? ये सारा हैंड कार्विंग, मशीन कार्विंग कुछ नहीं है। ठीक है। सो नाउ आवर फेवरेट टॉपिक, जो हम जिस पे जो इंटेंशन था कि लाइव एज, दिस इज द फर्स्ट पीस वी आर एक्सपोजिंग। ये क्या है लाइव एज में? दिस इज अ शीशम। ओके। इज अराउंड 30 ईयर एज्ड एंड ऑलमोस्ट 100 ईयर प्लस वुड। ओके। एंड इसकी यूटिलिटी भी बता दीजिए, बिकॉज़ आई अंडरस्टैंड यू आर यूजिंग दिस, ये इस तरह का यूनिट कॉफी टेबल। सम टाइप पीपल आर, अगर बहुत बड़ा यूनिट है या कहीं बैठने के लिए बनाना चाहते हैं तो ये बैठने के लिए भी बन जाएगा। अच्छा।
एंड यू कैन पुट ग्लास ऑन दैट ऑल्सो. ओके, अच्छा ग्लास का टॉप इसके ऊपर रख सकते लग सकते हैं, पर नॉर्मली ये अच्छा ऐसे ही लगता है. हाँ, विदाउट द ग्लास टॉप. हाँ जी. ओके, इसका तो काफ़ी वेट होगा अपने आप में. नहीं, इतना वेट नहीं है क्योंकि दिस इज वेरी ड्राई है ना, ऑलमोस्ट 30 इयर्स एज वुड है. अच्छा, सीजन केमिकलिंग और ड्राई हुए है. ओके, क्योंकि नॉर्मली ये गीला होता तो बहुत तो वेट होता इसके अंदर. ठीक बात है. और ये इसको आप फीट में कैलकुलेट करते हैं तो मैक्सिमम डिस्टेंस ऐसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं? इसके को डिस्टेंस का कोई वो नहीं है रोल, मेजरमेंट की जरूरत नहीं. मोटा मोटा रहता है, पर इसमें डिपेंड करता है कि वुड कौन सी है. ओके, और वुड की क्वालिटी क्या है, कहाँ की वुड है ओरिजिनल, कितने साल ड्राई है, कितना ट्रीटमेंट हुआ हुआ उसका, कितनी एजिंग हुई हुई है. ओके, जो मैं आपको एजिंग बता रहा हूँ लाइव एजिंग, वो ये ऐसी होती है. इसके जो पार्ट्स हैं उनको बहुत संभाल के रखना पड़ता है. तो जो निकलना होता है, टूटना होता है, वो सब हमारे यहाँ हो जाता है. जी जी, बिल्कुल ठीक बात है. कस्टमर के पास जाएगा, दैट इज प्रीमियम. एंड सुधांशु जी, एक और ये पीस है, ये थोड़ा डिफरेंट है कलर में और शेप नेचुरल है ये, तो वी कैन नॉट से दैट इट्स कवर. मैंने आपको बताया था ना, वी आर यूजिंग सो मेनी थिंग, जो ब्लैक करंट वुड था ये उसी का बेस है. क्योंकि हम पूरा लॉट लेते हैं, वो जी 35 टन्स और ओके 30 टन 40 टन जितना बड़ा भी ब्लॉक्स होता है, पूरा का पूरा ब्लॉक परचेज करते हैं. ओके, तो उसी ब्लॉक का ये हिस्सा है और दैट इज आल्सो ऑलमोस्ट 30 इयर्स एज. ठीक है, 30 साल सूखा हुआ है. ऑलराइट, और ट्रीटमेंट हुआ हुआ है. ठीक है, इट्स जस्ट लाइक दैट आल्सो. दिस वन इज हर जो प्रोडक्ट है, ये भी टेबल है, वी ऑलरेडी सोल्ड 3 टेबल ऑफ दिस टाइप, सेम यूनिट. ओके, जैसे मैंने आपको बताया था ना कि आपका 9% से लेके जी और 14% तक निकलता है. ओके, ये वाला जो लॉट था इसमें सिर्फ और सिर्फ 4% निकला था. ओह ओके, मतलब बहुत ज्यादा. खाली 4 स्लैब निकले थे. अच्छा, दो स्लैब हम बेच चुके हैं. एक स्लैब ये अवेलेबल है अभी. अच्छा, और एक स्लैब वहाँ रखा हुआ है उधर. अच्छा, वी विल गो दैट साइड, वो अवेलेबल है. ठीक है, दो स्लैब जो हम बेच चुके हैं वो भी हमने बहुत प्रीमियम कस्टमर को बेचे. ओके, दैट इज वन इज आई थिंक एयरटेल डायरेक्टर एंड अनदर इज पेप्सिको डायरेक्टर. ओह ओके, लवली, कूल. ठीक है, तो मस्ट दे मस्ट बी हैविंग नाम नहीं लेना चाहता था, जी जी निकल गया. इट्स ओके, आई कैन एडिट इफ़ यू वांट टू. दिस इज अनदर सोफा 3 सीटर जो हमने देखा था, उसका डिज़ाइन ये पूरा सेट होता है. इसके साथ वी हैव अ 2 सिंगल सीटर आल्सो. अच्छा, ये कितने का होता है पूरा अंदाज़? ये अप्रोक्सीमेटली डिपेंड ऑन कलर और साइज 24,000 रुपए से लेकर 30,000 रुपए के रेंज में एंड हो जाता है. एंड दिस इज द नेचुरल वुड कलर, हमने देख लिया था, इसका डिफरेंट टेस्ट है. एक ये एकदम रॉ लॉग में देख रहा हूँ यहाँ पे. हाँ, ये अभी प्रिपेयर होना है, ये अभी कुछ भी तैयार नहीं है, इसको हाथ भी नहीं लगाया हमने. अच्छा, हाँ, ऐसे होता है. बाकी जो भी प्रोडक्ट्स भी पड़े हैं उनमें सिर्फ 5-10% काम हुआ है. अच्छा, ताकि हम विजुलाइज कर सके कि बनने के बाद क्या बनेगा. जी जी, ये भी एक रॉ है, ये भी रॉ है, इसका पॉलिश वाला आगे लग रहा है. ठीक है, वो सामने लगा हुआ है. ये कुछ बेंच शेप में है, ये दिस इज द टेबल बेंच. जो साइज होते हैं ना वो 18 इंचेस प्लस होते हैं, 18 इंचेस माइनस होते हैं. 18 इंचेस जो प्लस होते हैं वो सब टेबल्स होती हैं. अच्छा, ये कॉफी टेबल्स हैं, दीस आर द कॉफी टेबल्स. ओके, और ये बेंच में आएगा. अच्छा, क्योंकि इसका कैसे बताया आपने बेंच में? ये बेंच जो होता है वो 18 इंचेस माइनस. ओके, और मोस्ट प्रॉब्ली 18 इंचेस. अच्छा, फाइनल. ठीक है, आफ्टर दैट ऑलमोस्ट ऑल आर टेबल्स. ऑल राइट, कूल. सो ये कॉफी टेबल है और ये बेंचेस हैं बेसिकली. ये बेंचेस हैं, ये टेबल है. ठीक है, एक साथ की जो जगह खाली हुई है वो कल टेबल चली गई वहाँ से. ऑल राइट, वो भी तैयार हो रही है. वी हैव समथिंग लाइक दिस, हमारे पास रेप्लिका था, जैसे आप ये देख रहे हैं इसी का अपोजिट रेप्लिका था वो. ओके, ये कौन सा वुड है? ये अगेन ब्लैक कैरेट. अच्छा, वेरी नाइस ग्रेन्स. इसके अंदर जो ग्रेन्स होते हैं वो भी हम मेंटेन कर रहे हैं. अभी ग्रेन्स तो बहुत अच्छे. अच्छा, और निकलेंगे अभी? अभी तो 5% काम हुआ है इसमें. अच्छा, लुक एट द ब्यूटी. ये देखिए ना, ये और मैं एक बार बता दूं व्यूअर्स को कि ये जो लाइव एज है, लेकिन ज़रा भी ये हार्ड नहीं होता है, बहुत स्मूथ है. जे नथिंग रॉन्ग, मतलब ऐसा कोई, मतलब इट इज़ वेरी सेफ, लगने का भी कोई वो नहीं है. वेरी सेफ, और इसमें लेग्स भी अकॉर्डिंग टू द लॉग्स लगाए हैं. राइट, ठीक है. इसकी लेग्स भी दिखा देना. ओके, इसके लेग्स थोड़े डिफरेंट हैं, बता रहे हैं, ये देखते हैं कि इसके. अच्छा, ऑल राइट. ओके, तो जो वुड का टॉप होता है उसी के लेग्स लगते हैं क्या? कोशिश यही रहती है, क्योंकि ये वो जो नीचे का जो ब्लॉक्स है वो हमने आपको जो बताया, हमारा 85% सफ जो फट जाता है एजिंग करते करते. ओके, वो हम उसकी स्लाइसिंग करके, साइजिंग करके सब नीचे, क्योंकि अगर लेग्स इसमें से ही निकालेंगे ऊपर टॉप में से जी तो कॉस्ट हाई हो जाएगी. और ओके, तो हमने वहाँ से कुछ फिनिश देखते हुए कुछ हम अनफिनिश्ड एंड रॉ में आ गए. यहाँ पे भी एक रॉ रखा हुआ है, ये साइज में से क्या निकलेगा? काफ़ी बड़ा है वो पीस. दिस इज सेंटर टेबल. अच्छा, उसमें सेंटर टेबल, सेंटर एंड कॉफी टेबल. ऑल राइट, ठीक है. अभी हम एंड ऑफ द वीडियो, यू कैन मेक इट वॉकिंग टेबल आल्सो, इट्स डिपेंड ऑन योर यूजेस. अच्छा, कि क्या यूज है आपका. और ये सर, ये वो फाइनल पीस है? वही फाइनल नहीं है अभी. अच्छा, ये भी फाइनल नहीं है.
30-40% काम हुआ है। अच्छा, हाँ, ये अप्रॉक्सीमेटली क्या रेंज में होगा? काफ़ी अच्छा है ये भी। ये अप्रॉक्सीमेटली 20,000 रुपये और 20,000 ऊपर नीचे थोड़ा बहुत, जो डिपेंड ऑन योर फिनिशिंग। ठीक है, क्योंकि हमारा जो भी है सब कस्टमाइज करते हैं हम। हम ऐसा नहीं है कि तैयार पड़ा है आपको जी, चॉइस चेंजेस होती, कलर चेंजेस होता, और आपने क्वांटिटी देख ली है हमारे पास, हर यूनिट के कुछ ना कुछ क्वांटिटी होती है। ठीक बात है। और ये कि बहुत खूबसूरत सा एक हैंड कार्व टेम्पल है, ये कौन से क्या वुड में? ये टीक वुड में, ये दिस इज अ प्योर टीक वुड, जिसके नाम से पूरी मार्केट में नकली फर्नीचर बिकता है। ओके, के नाम में लेना नहीं चाहता। जी जी जी, तो आप ये देख लीजिए, रॉ है। अच्छा, अब दिस इज अ टीक वुड, रॉ टीक वुड। अब इसका क्या कलर है, और मार्केट में जो आप टीक वुड देख रहे हो जी जी जी, उसका क्या कलर होता है आप देख लीजिए। आई होप दिस विल एजुकेट सम ऑफ व्यूअर्स, हाफ ऑफ द पीपल ऑलरेडी नो इट, बट दोज़ हू डोंट नो इट उनको पता चल जाएगा कि टीक वुड का कलर एक्चुअली ऐसे होता है। और डिटेल कार्विंग, जो इंट्रिकेट कार्विंग जिसको बोलते हैं, वो हैंडमेड कार्विंग, साइड में उसकी पैनल कार्विंग है। सो ब्यूटीफुल, बहुत प्यारा पीस है। अच्छा, इधर पैनल भी है वो कार्व किया। ओके, वाओ, लुक एट दिस, ये देखिए। और नीचे इसका, इसमें जो स्टोरेज है, इसके ड्रॉर हैं, उसके अंदर कार्विंग देखिए कितना खूबसूरत है ये। ठीक है, ये भी, ये तो कस्टमाइज हो जाएगा, कई शेप में बन जाएगा। यू कैन मेक इट सो मेनी डिजाइन। ओके, दिस इज अ एलिफेंट, यू कैन सी दैट, दिस इज अ पीकॉक। ओके, एंड या डांसिंग पीकॉक इन द मिडल, वेरी ब्यूटीफुल। और इसमें कोई स्लोगन लिखाना चाहता तो वी कैन, ओके, स्लोगन आल्सो। ठीक है, वी कैन चेंज द डिजाइन आल्सो। इसका मेजरमेंट बता दें, मोर देन 6 फीट है ये, 3x6 है ये। ठीक है, टीक वुड में। उस तरफ चल के एक बार और नजर मार लेते हैं। ओके, और ये दिस इज़ दी अदर साइड ऑफ द स्टोर। सर, ये सब भी जो टॉप्स हैं, ये सब ये? अभी टॉप्स हैं जी, जो चॉइस जैसे कहता है वैसे कस्टमाइज हम कर देते हैं। ये बेड है, अच्छा, रॉ रखा है, फिक्स नहीं हुआ हुआ। ओके, इसकी भी मैं आपको पिक्चर दिखा दूंगा, ये इसकी साइड टेबल्स है। अच्छा, अभी आपको देखने में बड़े अजीब से लग रहे हो शायद, राइट राइट, पर आप इसकी जो शूट वाली पिक्चर देखेंगे जो गई हुई है, फाइनल लुक है, फाइनल लुक है, और ऑनलाइन भी दिखाई दे जाएगी इस बेड की हमारी फोटो, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप देखोगे कि हाँ वाकई कोई चीज़ है। ये देखिए, ये दिस इज द वंडरफुल क्रिएशन ऑफ नेचर, जो आप वहाँ पे देख रहे थे उसी का भाग है। और इसमें हमने नीचे गैराज फिनिश में नीचे लेग्स थोड़े चेंज हैं, पिन लेग्स हैं ये, हाँ पिन लेग्स दिए हैं इसमें। और ये दो तीन टॉप हैं अलग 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 शेप एंड साइज के, मैं ये इसलिए दिखा रहा हूँ, बेसिकली एक क्यूरियोसिटी क्रिएट होती है लोगों को। हमारे पास बहुत सारा स्टॉक है, वी हैव अराउंड लैक्स ऑफ पीसेस। अच्छा, तो रेंज बहुत है जी, तो देर इज नो इशू अबाउट द रेंज। सुधांशु जी, इसके अंदर बार्क भी है तो क्या वो उसमें बार्क को छोड़ा है, जानबूझ छोड़ा हुआ है, ऐसे रहेगा बार्क, उसमें से निकली नहीं है, वहाँ पे ऑयल कंटेंट बहुत ज़्यादा होगा, तो दैट्स व्हाई द बार्क इज पेस्टेड देयर। ओके, अच्छा, लाइव एज फर्नीचर में आपने बताया था हमें बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, इंक्लूडिंग मिरर फ्रेम्स भी बनते हैं। लाइव एज का ही मिरर है ये। ओके, इसके साइड में भी देखिए बाक लगी हुई है आप, राइट राइट, ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, मैंने बन के देखा है, ये बहुत प्यारा लगता है जी जी। और ये हमारा एक्सपोर्ट भी होता है। अच्छा, हम उसका क्लोज ले लेंगे। एक ये है, ये कौन से वुड में है मिरर फ्रेम? ये अगेन मैंगो में है। अच्छा, ठीक है, और ये सारे प्रीमियम वुड्स में बने हुए हैं, कोई बैंडेज नहीं आएगी, और जो थिकनेस है वो मार्केट के साइज से डबल है। ओके, जो मार्केट में जितने भी बिकते हैं अंडर साइज बिकते हैं। इनकी थिकनेस आप पास से थोड़ा दिखाइए जाके, तो इनकी थिकनेस बहुत अच्छी है जी, तो ये कभी ख़राब नहीं होते। ओके, हाँ मैं देख रहा था काफ़ी थिक है ये, जनरली बहुत पतले बनाते हैं लोग, और डिज़ाइनिंग में कहीं भी कोई डिफॉल्ट नहीं मिलेगा आपको, हैंडमेड है। अच्छा, ये क्या रेंज में मिल जाते हैं विदाउट कंसोल? ये सर डिपेंड करता है, 4x3 का फ्रेम से लेके बेसिक जो होते हैं वो 4x3 के होते हैं। अच्छा, और फिर 6x3, 8x3, मतलब आप मान के चलिए 10-12 हज़ार रुपये से लेके 30-35 हज़ार रुपये की रेंज तक भी है। अच्छा, ठीक है, और ये हमने एक वहाँ पीस देखा था, ये उसका दूसरा सिमिलर है, ये उसका दूसरा वर्जन है। ओके, ये सिर्फ आप समझ लीजिए उस लॉट में से सिर्फ 4% निकला है, 4 ब्लॉक्स निकले हमारे। ओह, ओके, पूरे ब्लॉक्स में से। अच्छा, बाकी सब ब्लॉक्स फट गए। ठीक है, जिसकी साइजिंग करके हमने फर्नीचर बना दिया। ऑल राइट, नैन दीज आर दी मिरर फ्रेम्स। और इसके अलावा यहाँ पे जो लाइव एज का हम बात कर रहे थे मिरर का, अभी आप बता रहे थे यहाँ से ले लीजिएगा, देखिए ये है, ये पूरा एक मिरर फ्रेम है और इसमें साथ में बार्क भी लगा हुआ है। ओके, और ये आउटडोर फर्नीचर का कुछ एग्जांपल है, ये दीज आर वी आर डूइंग गजीबोज एंड हट आल्सो, तो ये उसका फर्नीचर है आउटडोर के लिए। अच्छा, ठीक है, हट भी बनाते हैं, गजीबोज भी बनाते हैं आउटडोर के लिए। ठीक है, तो ये उसका फर्नीचर है। और कुछ यहाँ पे स्टडी टेबल है, ये बेंच है, ये रॉ बेंच है जो हमने देखा है। एवरीथिंग ऐसा हमारे पास हर बार कुछ अलग होता है, क्योंकि बनाते हैं हम क्वांटिटी में जी,
तो वो नंबर कब आएगा दूसरी चीज़ का वो हमें भी नहीं पता होता, इट डिपेंड ऑन डिमांड कि कब डिमांड आ जाए, जब आएगी तो फिर इकट्ठा बनता है। ठीक है, कुछ मास्टर पीसेज हैं, हम यहाँ से लेके वहाँ तक देखेंगे। ये देखिए कि ये एक और डाइनिंग टेबल है गैस, है ना? हाँ जी, हाँ जी। ये ना, ये कौन से वुड में? ब्लड वुड में बनी हुई है। ब्लड वुड, ये कहाँ से आती है? साउथ अफ्रीका। अच्छा, और एक ये है मेरा फेवरेट, ये मैं देखा था, बहुत बड़ा है ये साइज में, यहाँ से लेके एंटिल दैट पॉइंट हाउ मच विल इट बी? मोर देन अप्रोक्सीमेटली 11 फीट। 11 फीट, ओके, 11 फीट प्लस है। अच्छा, इसीलिए इसके लेग्स भी थोड़े हैवी हैं, वो चेंज हो सकते हैं, यू कैन चेंज एनीथिंग। ओके, और ये क्या है, हमने व्हाट इज द क्रिएशन, हमने क्या बनाया? ये डाइनिंग टेबल। ओके, कितना सीटर? डायरेक्टर टेबल यू कैन मेक आल्सो। अच्छा, ओ, तो डायरेक्टर टेबल भी बन सकती है ऑफिस में। ओके, वेरी नाइस, तो पर्सन कैन सिट दिस साइड। और इसका एक साथ का पीस हमने अभी इटली भी भेजा है, इसी के सेम ऊपर का पीस था। अच्छा, तो आई कैन गिव यू द इमेज, इमेजेस आल्सो। ओके, जो चला गया तैयार वाला। ये कौन सा वुड है? ये तुनला है, ओ सॉरी, सिंबल है। सिंबल है, ओके। जितनी भी एक्सपेंसिव हील्स बनती है ना, उसमें ये वुड यूज होती है, जो फुटवेयर की, लेडीज हील। अच्छा, लेडीज की। ओके, दिस इज वेरी डिफरेंट, इसके ग्रेन्स भी थोड़े डिफरेंट है बाकी वुड से। ये कौन सा वुड है? ये ब्लैक करन है। अच्छा, थोड़ा डार्कर शेड में है ये, अभी तो पॉलिश नहीं हुआ ये। ओके, एक आठ टोन और डार्क होगा ये। अच्छा, ओके, ठीक है। सो आई थिंक वी आर डन विद दिस, हो गया है हमारे पास जितना हमने देखना था यहाँ पे। इसके अलावा ये सारे, क्योंकि सिंगल पीस एक ही होता है, मतलब ये कोई एक पीस एक जैसे होता है। बार टेबल आल्सो वुड में है कि डिफरेंट वुड में? सेम वुड में है ये, इसी का जो ब्लॉक हमारा खराब फटा था, उसी में से हमने चेयर बना रखी। अच्छा, इसके बाकी जो सब्स्टिट्यूज वो होते हैं रेजिड्यूज, उसमें से इसको बनाते हैं, उसकी साइजिंग कर देते हैं ना हम। ठीक है, ये बार टेबल है। हाँ जी, ठीक है। तो अब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है सुधांशु जी, जो मुझे आपसे पूछनी थी, आप इसका प्राइस कैसे कैलकुलेट करते हैं बेसिकली लाइव एज फर्नीचर का? मैंने बताया था, इट्स डिपेंड ऑन साइज। ओके, इट्स डिपेंड ऑन ब्लॉक की क्या कॉस्ट थी हमारी, उसमें से क्या निकला है। अच्छा, अगर वो ब्लॉक कॉस्टली है, उसमें से सामान ही थोड़ा सा निकला है जी, तो दैट इज वेरी प्रीमियम, तो उन सब चीज़ों पर डिपेंड करता है। ओके, बाकी अगर आप ओवरऑल देखेंगे, किसी शोरूम से भी देखेंगे, क्योंकि बेसिकली हम सारे शोरूम्स को दे रहे हैं, इतने अच्छे ब्रांड हैं या कोई बहुत अच्छे आर्किटेक्ट हैं, इंटीरियर डिजाइनर हैं, मेरे पास मेरे ख्याल से 200-300 आर्किटेक्ट और इंटीरियर डिजाइनर जुड़े हुए हैं। ओके, तो कोई ना कोई 6 महीने में एक बार, साल में एक बार, क्योंकि हमारा प्रोडक्ट यूनिक है। ओके, तो वो कहीं ना कहीं प्लेस करते ही हैं। अच्छा, ठीक है सर, प्राइस की इतनी गारंटी है कि आपको बाजार में क्वालिटी और प्राइस नहीं मिलेगा। फिर भी जस्ट फॉर माय अंडरस्टैंडिंग, छोटा स्टूल लेके, अच्छा, ओके ओके, 5-6 लाख 10 लाख तक भी कोई लिमिट नहीं है। हाँ, एक रेंज डिपेंड ऑन साइज, साइज की। जैसे आपने वो बार देखा था हमारा, हाँ हाँ, वो बहुत मैसिव बार था। मैं बार बोल रहा हूँ तो आप बार की पिक्चर मेंशन कर दीजिएगा, मैं दे दूंगा आपको। हाँ, श्योर श्योर, दे दीजिए, वो बहुत बड़ा बार था। बार से आइडिया लगा लीजिए कि हम क्या क्या कर सकते हैं। हाँ सर, वो बार जो था उसके अंदर अपना वन पीस के अंदर ही सिंक भी था, 20 साल सूखा हुआ ब्लॉक था, और करीब 200 साल के आसपास, 150 साल के आसपास का पेड़ था, पेपर चेक। बहुत ही खूबसूरत पीस था वो, वंडरफुल पीस, और कोई किसी तरह का उसमें किसी तरह का एज नहीं था, शार्प एज, इट वाज सो सेफ, बिल्कुल स्मूथ था वो, आपको फोटो से दिख जाएगा। राइट राइट, ठीक बात है। अदरवाइज यू हैव लार्ज वैरायटी आपके पास। उसको प्लेस कर दिया था जहाँ पहुँचना था, बाद में उन्होंने आइस क्यूब मशीन, आरओ मशीन, अच्छा, और सिंक लगाया। ओके कूल, वेल, बहुत एक्सीलरेटिंग एक्सपीरियंस था, वी गॉट टू लर्न लॉट ऑफ थिंग्स, एंड बाकी अगर किसी को बात करनी होगी, दे कैन गेट इन टच विद यू, नॉट इशू। ओके, वी विल फ्लैश योर नंबर। ओके, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट फॉर टॉकिंग।